हाँ एम्बुलेंस की ज़रूरत है। मेरा एक साथी है, वह अचानक एकदम सांस लेने में दिक्कत हो रही है। येस मॅडम. सर इमर्जन्सी असा चेस्ट पेन जाता. नया गाँव से बोल रहे हैं। कहाँ से बोल रहे हैं? अच्छा नया गांव से। ठीक है, एम्बुलेंस आ रहा है आपके लिए, आ रही है, धारी बना के आप रखें। ठीक है, हेलो, मैं एम्बुलेंस से बात कर रहा हूँ। क्या दिक्कत है पेशेंट को? अच्छा, सांस लेने में दिक्कत है। तो एक काम कीजिए, उनको जो है कंफर्टेबल पोजीशन में बिठा दीजिए और ढीले कपड़े कर दीजिए। और अगर वो रूम में हो तो उनके अगल बगल की खिड़की दरवाजे खोल दीजिए और उनको खुली हवा में रखिए। ठीक है, एम्बुलेंस आपके लिए आ रही है। हेलो, मैं आपके गांव तक पहुंच चुका हूं। आप किसी को गांव के बाहर भेज दीजिए, जिससे मैं जल्दी से जल्दी पेशेंट तक पहुंच सकूं। हाथ में गले में। क्या दिक्कत है? जल्दी से चली जाएगी। इतने आधा घंटा हुआ है तब से एकदम दिक्कत बनी है सांस। इससे पहले कभी नहीं? इससे पहले दिक्कत थी, दो एक बार और पहले हो चुकी है, मगर इलाज चलता तो आराम मिल जाता, फिर यही समस्या है। इनको दमा है, दमा। दमा है। और कैसे इलाज चल रहा है इनका? हाँ चल रहा था। हेलो, गुड आफ्टरनून सर, मैं एमटी बात कर रहा हूँ। मेरे पास है सर एक 30 साल का मेल पेशेंट है जिसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है सर। पेशेंट का वाइटल्स बताइए। इनका वाइटल सर, इनका पल्स है 114 और सर ये बीपी इनका 110/80 है और ऑक्सीजन लेवल सर समथिंग 94 है और रेस्पिरेशन 25 है। सर मैंने इनको 6 लीटर प्रति पर ऑक्सीजन दे रखा है सर। इनका पास्ट हिस्ट्री क्या है? सर ये अस्थमा का ऑलरेडी पहले से पेशेंट है। एमटी जी, इनको एक डेरी फाइलिन इंजेक्शन आईएम दे दीजिएगा जी जी। और ऑक्सीजन 6 लीटर सिंपल फेस मास्क देके कंटिन्यू इसको ट्रांसपोर्ट करिए। योर गुड नेम सर? जी जी, थैंक यू सर। इधर घूमो।